Very good morning, students, and welcome in Economics e-learning classes. Today, in lecture number 39, we are going to start chapter number 9 of your book, Indian Economic Development. This chapter consists of all the rural activities, the banking sources, the financial sources, the agriculture and employment. This is video 1 of chapter number 9, which covers the topics, meaning and challenges of rural development, types of credit, sources of rural credit, and banking, a critical assessment in rural areas. Now, the very first topic, meaning and challenges of rural development. What is the meaning of rural development? Rural development ka meaning kya hota hai? Basically, my dear students, rural development is an action plan for the social and economic growth of the areas. The action plan is to focus on the lingering and emerging challenges in rural areas. Rural development kya hai? Rural area ka social or economic development. Hamare country mein jitne bhi gaon hain, dehat hain, jitna bhi rural or remote area hai, un sab areas ka social or economic development hona chahiye in every aspect. So, wo jab hum uska development karte hain rural area ka, to hamare samne kuch challenges hote hain. Ek to lingering challenges which are already been existed aur ek emerging challenges jo ab aage nikal kar aa rahe hain. So, what are the lingering challenges? Challenge of rural credit and challenge of rural marketing. And what are emerging challenges? These include exploring options of sustainable livelihood other than farming. Farming ke alawa aur kya kya livelihood hum gaon mein kar sakte hain, and the challenge of organic farming. Aur organic farming kis tarike se exist kar sakta hai hamare rural areas mein. Now, before we proceed further, first of all, you should know how many types of credit are there. क्योंकि कोई भी किसान जब किसानी करता है तो उसको कुछ पैसे की requirement होती है. So, what are the types of credit? Right? Basically, credit are of three types. Credit कितने type का होता है? Three type का. Short term credit, medium term credit and long term credit. किसान अपनी ज़रूरतों को देखते हुए क्रेडिट के लिए अप्लाई करता है. सपोज़ कीजिए, अगर किसान की ज़रूरत है बीज ख़रीदने की, फर्टिलाइज़र्स ख़रीदने की, पेस्टिसाइड्स ख़रीदने की या इलेक्ट्रिसिटी बिल्स का पेमेंट करने की, इस कंडीशन में किसान को जो पैसा चाहिए वो शॉर्ट टर्म क्रेडिट में आता है. क्यों? क्योंकि ये वो पैसा है जो किसान 6 से 12 महीने के अंदर राइट ऑफ करने की कैपेबिलिटी रखता है. तो शॉर्ट टर्म क्रेडिट इंक्लूड द मनी रेंजिंग बिटवीन 6 to 12 मंथ्स फॉर रिटर्निंग. फिर आता है मीडियम टर्म क्रेडिट. मीडियम टर्म क्रेडिट बेसिकली किन पर्पज़ से होता है? सपोज़ कीजिए, किसान को मशीन का परचेज करना है, किसान को फेंस अरेंज करना है अकॉर्डिंग टू दी एरिया, एंड डिगिंग दी वेल्स, कुएँ खुदवाने हैं या ट्यूबवेल के अरेंजमेंट्स करने हैं. ये सब वो खर्चे हैं जिसका पेमेंट किसान राइट ऑफ 6 से 12 महीने में नहीं कर सकता है. इसका पेमेंट राइट ऑफ करने के लिए उसको 1 साल से 5 साल का टाइम लगता है. सो दिस इज़ योर मीडियम टर्म क्रेडिट. आफ्टर दैट, लॉन्ग टर्म क्रेडिट. बेसिकली लॉन्ग टर्म क्रेडिट इज़ रिक्वायर्ड फॉर द पर्पस ऑफ परचेज ऑफ एडिशनल लैंड और फॉर कैरिंग आउट परमानेंट इम्प्रूवमेंट्स ऑन दी एग्जिस्टिंग लैंड्स. जो एग्जिस्टिंग लैंड है उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट्स होना है उसके लिए, या नई ज़मीन ख़रीदने के लिए जब किसान क्रेडिट लेता है, उधार पैसा लेता है, वो आता है लॉन्ग टर्म क्रेडिट में. क्यों? क्योंकि ये वो अमाउंट है विच इज़ नॉट पॉसिबल फॉर द फार्मर टू पे ऑफ इन 6 months or 5 years. बेसिकली दिस प्लान हैज़ टाइम पीरियड ऑफ 5 to 20 years फॉर द राइट ऑफ ऑफ द क्रेडिट मनी. So these are three types of credit: short term credit, medium term credit and long term credit. अब इन credit को लेने के लिए कोई sources होती हैं कि ये credit हम कहाँ से ले सकते हैं. There are sources of rural credit. Basically rural credit की जो sources हैं उनको 2 categories में classify किया गया है. Number 1 is your institutional and number 2 is your non-institutional.
एक आपकी इंस्टीट्यूशनल सोर्सेस होती हैं और एक आपकी नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्सेस होती हैं। तो पहले हम पढ़ते हैं नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्सेस क्या क्या होती हैं। नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज आर दो सोर्सेज विच डू नॉट हैव एनी रिलेशन विद दी इंस्टीट्यूशंस और गवर्नमेंट बॉडीज। जिन सोर्सेज का गवर्नमेंट बॉडीज़ और इंस्टीट्यूशन से कोई रिलेशन नहीं होता है और जो बस फ्रेंडली बेसिस पर ली जाती हैं वो कहलाई जाती हैं नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज। सपोज आई एम अ फार्मर एंड आई एम अवेलिंग मनी फ्रॉम लैंडलॉर्ड्स, फ्रॉम विलेज ट्रेडर्स एंड मनी लेंडर्स। लैंडलॉर्ड, विलेज ट्रेडर्स एंड मनी लेंडर्स, दीज आर दी थ्री इंपॉर्टेंट सोर्सेज ऑफ नॉन इंस्टीट्यूशनल रूरल क्रेडिट। अगर मैं एट द स्टार्टिंग ऑफ द फर्स्ट फाइव ईयर प्लान की बात करूं, तो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में 93% ऑफ द बोरोइंग्स ऑफ द फार्मर वॉज फ्रॉम नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज ओनली। बट बाय 1981 इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज इमर्ज्ड एज अ प्रिंसिपल चैनल ऑफ रूरल क्रेडिट। लेकिन 1981 के बाद से इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज पर ट्रस्ट बढ़ने लगा लोगों का। So these are your non-institutional sources, clear to you? Now, institutional sources. The institutional sources include government, cooperatives, commercial banks and regional rural banks. Means institutional sources में वो सारे sources आते हैं which are directly related to any institution of the government body. Right? Now, at the time of first five-year plan, only 7% of the farmers were taking loans from institutional sources. But now it is 66%. Why? Because now rural credit by institutional sources is very handy. That time it was not possible for the farmers to go ahead with this. Now what are some institutional agencies offering rural credit? अब हम उन एजेंसीज़ के बारे में पढ़ेंगे जो रूरल क्रेडिट को ऑफ़र करते हैं। नंबर वन, कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटीज़। कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटीज़ का क्या पर्पस होता है? बेसिकली दे प्रोवाइड एडिक्वेट क्रेडिट टू द फार्मर्स एट रीजनेबल रेट ऑफ इंटरेस्ट। एक नॉर्मल रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ फार्मर को लोन देते हैं कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटीज़। इस टाइम पे अगर हम देखें तो लगभग 16-17% का जो रूरल क्रेडिट फ्लो है दैट इज़ ओनली एंड ओनली बिकॉज ऑफ कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटीज़। नेक्स्ट, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया एंड अदर कमर्शियल बैंक्स। इन 1955 द स्टेट बैंक ऑफ इंडिया वॉज सेटअप ओनली टू फोकस रूरल क्रेडिट। 1955 में जो SBI सेटअप हुआ था वो सिर्फ रूरल क्रेडिट के पॉइंट ऑफ व्यू से ही सेटअप किया गया था। रूरल क्रेडिट की इतनी रिक्वायरमेंट थी कि कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी से वो रिक्वायरमेंट फुलफ़िल नहीं हो पा रही थी, इसलिए SBI और SBI के साथ साथ अदर बैंक्स को भी एक इम्पॉर्टेंट रोल दिया गया, उनको नेशनलाइजेशन के लिए प्रॉम्प्ट किया गया इन 1969 सो दैट मोर एंड मोर क्रेडिट कैन बी जनरेटेड फॉर दी फार्मर्स। रीजनल रूरल बैंक्स एंड लैंड डेवलपमेंट बैंक्स, RRBs एंड लैंड डेवलपमेंट बैंक्स, जितने भी रीजनल रूरल बैंक्स हैं ये किस पर्पस से लॉन्च किए गए? ये इस पर्पस से लॉन्च किए गए कि वो एरियाज़ जहाँ तक स्टार्टिंग में SBI वगैरह की रीच नहीं थी या गांव वालों को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट इसलिए नहीं था बिकॉज दे ट्रस्ट ऑन दी लोकल पीपल। तो लोकल पीपल के लिए लोकल एरियाज़ में बैंक्स को लॉन्च किया गया। सपोज़ ग्रामीण बैंक, राइट, रीजनल रूरल बैंक्स। सो इन बैंक्स का पर्पस क्या था? टू गेन द इंटरेस्ट ऑफ द विलेजर्स। लास्ट एंड द फोर मोस्ट इम्पॉर्टेंट एजेंसी ऑफ इंस्टीट्यूशनल सोर्स ऑफ क्रेडिट, नाबार्ड, नेशनल बैंक फॉर एग्रीकल्चरल एंड रूरल डेवलपमेंट। बेसिकली नाबार्ड क्या है? नाबार्ड वॉज द एपेक्स इंस्टीट्यूशन हैंडलिंग पॉलिसी प्लानिंग एंड ऑपरेशंस इन द फील्ड ऑफ रूरल क्रेडिट। रूरल क्रेडिट की फील्ड में सबसे ज़्यादा जो हैंडलिंग वर्क था वो कौन देख रहा था? नाबार्ड देख रहा था। बेसिकली वॉट आर दी फंक्शंस ऑफ नाबार्ड? नाबार्ड वॉज सर्विंग एज एन एपेक्स फंडिंग एजेंसी फॉर द इंस्टीट्यूशन। रूरल एरियाज़ को फंड्स प्रोवाइड कराने का सबसे मेन
जो इंस्टीट्यूशन था दैट वॉज नाबार्ड. नाबार्ड टेक अप्रोप्रिएट मेजर्स टू इम्प्रूव द क्रेडिट डिलीवरी सिस्टम. क्रेडिट डिलीवरी सिस्टम को इम्प्रूव करने के अप्रोप्रिएट मेजर्स वर टेकन बाय नाबार्ड. नाबार्ड यूज टू कोऑर्डिनेट द रूरल फाइनेंसिंग एक्टिविटीज ऑफ ऑल क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस. एंड नाबार्ड यूज टू अंडरटेक मॉनिटरिंग एंड इवेल्युएशन ऑफ प्रोजेक्ट्स रीफाइनेंस्ड बाय इट. मीन्स सम टोटल नाबार्ड वॉज द ओवरऑल सुपरवाइजर ऑफ ऑल द रूरल क्रेडिट फंक्शनिंग इन द कंट्री. जितने भी रूरल क्रेडिट फंक्शनिंग हो रहे थे वो सब के सब दैट ऑल वर लुक आफ्टर बाय नाबार्ड ओनली. राइट, नाबार्ड वॉज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट एलिमेंट इन दिस. इतना सब कुछ डेवलपमेंट हुआ, इतना रूरल बैंकिंग हुआ, इंस्टीट्यूशनल और नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज के अलावा इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज ने बहुत ज़्यादा फ्लरिश्ड किया, बट स्टिल देयर आर सम शॉर्टकमिंग्स इन रूरल बैंकिंग. एंड व्हाट वर दोज शॉर्टकमिंग? एक्चुअली बैंकिंग क्रेडिट और इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट हैज़ इनवेरिएबली बीइंग टाइड टू कोलैटरल. हम बैंक से अगर लोन लेते थे, हम मतलब फार्मर्स, तो उन्हें कुछ चीज़ कोलैटरल करनी पड़ती थी, गिरवी रखनी पड़ती थी, किसी के अगेंस्ट उन्हें लोन मिल पाता था. बट ड्यू टू स्मॉल एंड मार्जिनल होल्डर्स दे वर नॉट हैविंग एनी प्रॉपर्टी टू मॉर्टगेज और कोलैटरल. दैट्स व्हाई रूरल बैंकिंग वॉज नल एंड वॉइड देयर. सेकेंडली, पॉलिटिकल पॉपुलिज्म इतना था दैट गवर्नमेंट हैज़ ऑफन शोन लैक्सिटी. स्ट्रिक्टनेस बहुत ज़्यादा नहीं थी लोन रिकवरी की. गांव देहात में इतना ज़्यादा लोन रिकवरी नहीं हो पाता था जितना होना चाहिए. सो दे आर ऑल्सो रूरल बैंकिंग नल एंड वॉइड. एंड थर्ड, अपार्ट फ्रॉम कमर्शियल बैंक्स, मोस्ट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैव फेल्ड टू डेवलप अ कल्चर ऑफ थ्रिफ्ट. मीन्स कमर्शियल बैंक के अलावा जितने भी, अगर हम कमर्शियल बैंक को हटा दें, उसके अलावा जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस थे, उन्होंने सेविंग का कल्चर डेवलप नहीं किया फार्मर्स में. एंड व्हेन देयर विल बी नो सेविंग, देयर विल बी नो कोलैटरल फॉर द फ्यूचर क्रेडिट. एंड दिस वाज़ अ थर्ड पॉइंट व्हिच पुट अप अ फुल स्टॉप ऑन रूरल बैंकिंग एज अ ड्रॉबैक. सो दिस ऑल फ्रॉम दिस लेक्चर. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.